Welcome back again. We are discussing wireless communication, and today's topic is how we can improve the cellular system's capacity. We have seen that any cellular system has different factors which involves the frequency reuse, which involves the handoff, involves the interference, and how handoff and interference is related to the system capacity. All these points are already being discussed. Today, specific techniques that can improve the system capacity and how those techniques are implemented on the ground, we are going to discuss about that. Okay, so the topic is improving capacity in cellular systems. Yeah, so as the demand for wireless service increases, the number of channels assigned to a cell eventually becomes insufficient to support the required number of users. आप population compare कर लीजिए, आज से 10 साल पहले क्या थी और अब क्या है. But infrastructure में इतना कोई खास change नहीं आया है as compared to the population of India. ठीक है, बहुत कोशिशें की गई है बदलाव करने की, लेकिन आप फिर भी अगर सोचेंगे तो जितनी पॉपुलेशन है इंडिया की, उसके कंपैरिजन में जो इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल है, वो किसी भी चीज की बात हो, ये वायरलेस सिस्टम्स की बात नहीं. यू कंपेयर इट एंड यू टॉक अबाउट एनी काइंड ऑफ एरिया, हमेशा आपको इंफ्रास्ट्रक्चर कम ही लगेगा. ठीक है, और यही यहाँ पे भी बोला गया है कि वो इनसफिशियंट हो जाता है जो आपके नंबर ऑफ चैनल्स अवेलेबल हैं एज कम्पेयर टू द रिक्वायर्ड नंबर ऑफ द यूजर. So at this point, cellular design techniques are needed to provide more channels per unit coverage area. Techniques such as cell splitting, sectoring, and coverage zone approaches are used in practice to expand the capacity of cellular systems. So, कौन-कौन से techniques हैं? Cell split करेंगे, sectors बनाएंगे और coverage zone जो है इस ये वाला approach हम लोग adopt करेंगे. So ये तीन basic approaches हैं जिसके through capacity को improve करने की कोशिश की जाती है किसी भी cellular system. Cell splitting allows an orderly growth of the cellular system. Okay, sectoring uses directional antennas to further control the interference and frequency reuse of channels. The zone microcell concept distributes the coverage of a cell and extends the cell boundaries to hard to reach places. So, ये तीनों के basic एक-एक line में introduction बता दिए. We will discuss it in detail. Okay. So while cell splitting increases the number of base station in order to increase capacity, sectoring and zone microcells rely on base station antenna placement to improve capacity by reducing co-channel interference. So two category divide ho gayi. Cell split karne se kya ho raha hai? Base station badh rahe hain ek coverage area ke andar, aur jo dusre do jo measures hain, ek hai sectoring aur ek hai zone microcells. ये क्या कर रहा है, बेस स्टेशन में जो एंटीना की प्लेसमेंट है उसको इंप्रूव करने की कोशिश कर रहा है. बाय इंप्रूविंग द लोकेशन ऑफ द बेस स्टेशन एंटीना, एक्चुअली वी आर ट्राइंग टू रीच टू द प्लेसेस व्हिच आर वेरी रिमोट फ्रॉम अस. ठीक है, तो ये दो तरीके के, और ऐसा करने से हम को चैनल इंटरफेरेंस को भी क्या कर रहे हैं, रिड्यूस कर रहे हैं. वी स्टडीड अबाउट को चैनल एंड एडजेसेंट चैनल इंटरफेरेंस in previous two lectures. So cell splitting and zone microcell techniques do not suffer the trunking inefficiencies experienced by the sectored cells and enable the base station to oversee all handoff cores related to the microcells, thus reducing the computational load at the mobile switching center. These three popular capacity improvement techniques will be explained in detail. Yeah, so first is cell splitting. Cell splitting is the process of subdividing a congested cell into smaller cells, each with its own base station and a corresponding reduction in antenna height and transmitter power. आपको याद होगा जब इस पर्टिकुलर यूनिट का इंट्रोडक्शन हम लोग देख रहे थे, तो क्या देखा था हम लोगों ने, कि एक कवरेज एरिया है उसको हम डिफरेंट सेल्स में क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे. सो वी हैड डिवाइडेड द कवरेज एरिया इनटू डिफरेंट सेल्स एंड दैट इज व्हाई वी आर कॉलिंग इट अ सेलुलर स्ट्रक्चर. And by doing that division, we actually want to handle a smaller portion of the coverage area so that we can provide the better service. Ab cell splitting mein kya ho raha hai, jo already cellular structure ke andar cell available hai usko bhi hum sub divide kar de rahe hain.
स्पेशली जो कंजस्टेड सेल्स है और उसको उसके अंदर छोटे छोटे सेल्स बना ले रहे हैं, और सारे छोटे छोटे सेल्स के अंदर क्या होगा, अपने अपने बेस स्टेशन होंगे और जो है वो ऐसा एंटीना यूज करेंगे जिसकी हाइट कम हो और उसकी ट्रांसमिटिंग पावर कम हो. सेल स्प्लिटिंग इंक्रीजेस द कैपेसिटी ऑफ अ सेलुलर सिस्टम सिंस इट इंक्रीजेस द नंबर ऑफ टाइम्स दैट चैनल्स आर रीयूज्ड. ऑब्वियसली जितने नंबर ऑफ बेस स्टेशन होंगे, जितने छोटे छोटे सेल्स आप बनाएंगे, फ्रीक्वेंसी रीयूज फैक्टर भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा. बाय डिफाइनिंग न्यू सेल्स विच हैव अ स्मॉलर रेडियस देन द ओरिजिनल सेल्स एंड बाय इंस्टॉलिंग दीज स्मॉल सेल्स बिटवीन द एग्जिस्टिंग सेल्स कैपेसिटी इंक्रीजेस ड्यू टू एडिशनल नंबर ऑफ चैनल्स पर यूनिट एरिया. ठीक है, और ये जो छोटे छोटे सेल्स हैं उसको हम लोग बोलते हैं माइक्रो सेल्स. अब ये फिगर 2.1 की बात हो रही है नेक्स्ट पैराग्राफ में. लेट अस सी फिगर 2.1 हाउ इट हैज बीन ड्रॉन. या दिस इज नो दिस इज फिगर 2.8. फिगर 2.1 मींस द इनिशियल फिगर व्हिच हैज बीन ड्रॉन फॉर द यूनिट वेयर वी हैड डिफाइंड द सेलुलर स्ट्रक्चर. दिस इज द सेलुलर स्ट्रक्चर फिगर 2.1. अब ये सेलुलर स्ट्रक्चर के अंदर ही हम क्या करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट सेल्स को कंस्ट्रक्ट करेंगे. ठीक है, जितने ज्यादा आप सेल्स बनाएंगे एक सेल के अंदर, उतने ही ज्यादा आप देख पाएंगे कि पॉसिबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी किस चीज की, नंबर ऑफ यूजर को हैंडल करने की. ओके, सो इमेजिन इफ एवरी सेल इन फिगर 2.1 वर रिड्यूस्ड इन सच अ वे दैट द रेडियस ऑफ एवरी सेल वॉज कट इन हाफ. सारे सेल के रेडियस को हमने हाफ में कट कर दिया. हम इस तरीके से रिड्यूस करने की कोशिश कर रहे हैं. इन ऑर्डर टू कवर द एंटायर सर्विस एरिया विद स्मॉलर सेल्स एप्रोक्सीमेटली 4 टाइम्स एज मेनी सेल्स वुड बी रिक्वायर्ड. दस इट कैन बी इजिली शोन बाय कंसीडरिंग अ सर्कल विद रेडियस आर. द एरिया कवर्ड बाय सच अ सर्कल इज 4 टाइम्स एज लार्ज एज द एरिया कवर्ड बाय अ सर्कल विद रेडियस आर बाय 2. द इंक्रीज नंबर ऑफ सेल्स would increase the number of clusters over the coverage region, which in turn would increase the number of channels and thus the capacity in any coverage area. Cell splitting allows a system to grow by replacing large cells with smaller cells while not upsetting the channel allocation scheme required to maintain the minimum co-channel reuse ratio, jo Q hum logo ne derive kiya tha pehle, between the co-channel cells. तो क्या कर रहे हैं हम लोग, जो भी हमारे जो बिगर सेल्स हैं उसके रेडियस को जो है वो सर्कल के फॉर्म में लेके आर बाई टू का रेडियस ले ले रहे हैं. और आर बाई टू का जब हम रेडियस कंसिडर करते हैं तो एक सेल के अंदर ये देखो, ये इस तरीके से समझने की कोशिश करो इसको. ये है आपका फिगर 2.8. इस फिगर 2.8 में मिडिल में आप देखिए, मिडिल में जब आप देख सकते हैं तो देखिए एक छोटा सा सेल बनाया गया जिसको ए नाम दिया गया है. सी एट द सेंटर. अब ये जो ए है इस पूरे बड़े सेल का अप्रोक्सीमेटली 1/4 है, यू कैन सी फ्रॉम द फिगर. ठीक है, तो अगर एक सर्कल की तरह हम लोग इसको देखने की कोशिश करें तो ये सर्कल का आर बाई टू रेडियस हो गया. ये सर्कल बनाने की कोशिश की गई है. अब एग्जैक्टली सर्कल तो नहीं हो सकता क्योंकि हेक्सागोनल आर्किटेक्चर है. तो आर बाई टू रेडियस से आर बाई टू रेडियस ये पूरा आप ये ए ले लो, ये नीचे बी लिखा है वो ले लो, ये नीचे सी लिखा है वो ले लो. तो R by 2 रेडियस बना करके कोशिश की गई है कि एक हेक्सागोनल सेल के अंदर अगर मैं इस तरीके के छोटे छोटे सेल को कंसिडर करता हूं तो वो 1/4 होगा मेरे बिगर सेल का. सो एन एग्जांपल ऑफ सेल स्प्लिटिंग इज शोन इन फिगर 2.8 एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू. इन फिगर 2.8 द बेस स्टेशन आर प्लेस्ड एट कॉर्नर्स ऑफ द सेल एंड द एरिया सर्व्ड बाय बेस स्टेशन ए इज अज्यूम टू बी सैचुरेटेड विद ट्रैफिक. ए को बोला गया कि भाई उसमें ट्रैफिक जो है सैचुरेट हो चुका है, वो हैंडल नहीं कर सकता और दूसरे यूजर को, तो ब्लॉकिंग स्टार्ट हो गई है उसमें उसके अंदर. सो न्यू बेस स्टेशन आर देयरफॉर नीडेड इन दिस रीजन टू इंक्रीज द नंबर ऑफ चैनल्स इन द एरिया एंड टू रिड्यूस द एरिया सर्व्ड बाय द सिंगल बेस स्टेशन. ठीक है, सो नोट इन द फिगर दैट द ओरिजिनल बेस स्टेशन ए हैज बीन सराउंडेड बाय 6 न्यू माइक्रो सेल बेस स्टेशंस. इन द एग्जांपल शोन इन फिगर 2.8 द स्मॉलर सेल्स आर एडेड इन सच अ वे एज टू प्रिजर्व द फ्रीक्वेंसी रीयूज प्लान ऑफ द सिस्टम. For example, the microcell base station labeled G was placed halfway between two larger situated stations utilizing the same channel set G. चलिए फिर से समझते हैं इस फिगर को. इतनी सारी जो बातें हम लोगों ने पढ़ी उसमें सबसे पहले तो ये था कि एक बड़े सेल के अंदर आप जो छोटा सेल एलोकेट करोगे वो हमेशा कॉर्नर पे होगा. ये देखो ये कॉर्नर पे है A, ये जो नीचे में B बनाया है ये, या फिर ये G देखो आप, ये भी कॉर्नर पे है. ठीक है,
और जब हम इस तरीके से अलोकेट कर रहे हैं अपने चैनल्स को या स्मॉलर पोर्शन में उसको डिवाइड कर भी रहे हैं, तो हमको ये भी ध्यान रखना है उनको डिवाइड करते समय कि जो फ्रीक्वेंसी रीयूज का प्लान है वो डिस्टर्ब ना हो। फ्रीक्वेंसी रीयूज के प्लान का डिस्टर्ब होने का क्या मतलब है कि आप फ्रीक्वेंसी रीयूज तभी कर पाएंगे जब एक चैनल और दूसरे चैनल के बीच में प्रॉपर सेपरेशन हो। ठीक है, तो कोई भी जो चैनल है वो 6 नंबर ऑफ चैनल से आपस में जो है वो घिरा हुआ रहता है, इस तरीके की बात की गई। जो मान लो चलो ए सेंटर में है, तो आप चलिए ई हो गया आपका, एफ हो गया, जी हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, इस तरीके से चैनल्स ने ए को क्या किया हुआ, सराउंड किया हुआ। ठीक है, तो ये बेसिक कंसेप्ट है जब हम सेल को क्या करते हैं, स्प्लिट करते हैं। ठीक है, सो दिस इज ऑल्सो द केस फॉर द अदर माइक्रोसेल्स। यस, एज कैन बी सीन फ्रॉम फिगर 2.8, सेल स्प्लिटिंग मेरिली स्केल्स द जियोमेट्री ऑफ द क्लस्टर। कोई स्केलिंग करने की कोशिश नहीं कर रहे हम लोग, हार्डली इट स्केल्स। इन दिस केस द रेडियस ऑफ ईच न्यू माइक्रोसेल इज हाफ दैट ऑफ द ओरिजिनल सेल। ठीक है, सो फॉर द न्यू सेल्स टू बी स्मॉलर इन साइज द ट्रांसमिट पावर ऑफ दीज सेल्स मस्ट बी रिड्यूस्ड। The transmit power of new cells with half of the radius that of the original cells can be found by examining the received power PR at the new and at the old cell boundaries and setting them equal to each other. This is necessary to ensure that the frequency reuse plan for the new microcells behaves exactly as for the original cells. तो भाई आप जो है रेडियस आपने हाफ कर दिया, आपको ट्रांसमीटर पावर भी रिड्यूस करना पड़ेगा, तो पीआर को हमने हाफ कर दिया या रिड्यूस कर दिया, लेकिन जब हम रिड्यूस कर रहे हैं तो हम जो है वो पुराने सेटअप को डिस्टर्ब नहीं करेंगे। ठीक है, तो क्या इंश्योर करना जरूरी है, फ्रीक्वेंसी रियूज प्लान जो है वो माइक्रो सेल्स के लिए भी वैसे ही हो जैसे ओरिजिनल सेल्स के लिए होते हैं। सो ये इक्वेशन नंबर 2.20 देखिए, पीआर एट ओल्ड सेल बाउंड्री ये प्रोपोर्शनल है PT1 आर टू द पावर माइनस एन के, और अगर हम उसको न्यू सेल बाउंड्री ले लेते हैं तो हम उसको PT2 बोल रहे हैं, और R को किससे रिप्लेस कर दे रहे हैं, R/2 से। PT मतलब ट्रांसमिटर पावर और PR मतलब रिसीव्ड पावर। ठीक है, तो R को किससे रिप्लेस कर दिया, R/2 से, मतलब आपने रेडियस को क्या कर दिया, हाफ कर दिया। वेयर PT1 एंड PT2 आर द ट्रांसमिटर पावर्स एज आई सेड ऑफ द लार्जेस्ट सेल्स एंड स्मॉलर सेल बेस स्टेशंस रिस्पेक्टिवली। एन जो है आपका पाथ लॉस का कंपोनेंट है, एन की वैल्यू जो है अगर हम 4 ले लेते हैं, If you take n as 4, तो PT2 और PT1 का रिलेशन इस तरीके से आ जाता है जो 2.22 में दिया हुआ है। PT2 is equal to PT1 upon 16. In other words, we can say that the transmitter power must be reduced by 12 dB in order to fill in the original coverage area with the microcell, while maintaining S/I मतलब signal to interference requirement. In practice, not all cells are split at the same time. It is often difficult for service provider to find real estate that is perfectly situated for cell splitting. ठीक है? Therefore, different cell sizes will exist simultaneously. अब ऐसा नहीं होगा कि भाई एकदम perfect आप chopper लेके काट रहे हो अपने cells को। Is it possible कि physical जो cell located है उसमें आपने एकदम decide कर लिया कि भाई ये 10 किलोमीटर की range में है, ये इसका width जो है वो 5 किलोमीटर है, and then I take a knife and cut it down like a piece in hexagonal architecture. So that the radius must be maintained as R/2. That is not possible. हर एक एरिया अलग है, हर एक एरिया की ज्योग्राफी अलग है, तो ऐसा हमेशा नहीं होगा कि आपका जो चैनल का साइज है वो थ्रू आउट द सेल्यूलर आर्किटेक्चर एकदम मेंटेन्ड रहे, एकदम इक्वल रहे। इसके अलावा और कॉम्प्लिकेशन क्या है, ऑल्सो द हैंड ऑफ इशूज मस्ट बी एड्रेस सो दैट हाई स्पीड एंड लो स्पीड ट्रैफिक कैन बी साइमल्टेनियसली अकोमोडेटेड, जो हम लोगों ने अम्ब्रेला सेल अप्रोच की बात की थी। भाई हाई स्पीड जो है उसका हैंड ऑफ ज्यादा होगा एज कम्पेयर टू द स्लोअर स्पीड व्हीकल्स और जो पेडेस्ट्रियन यूजर है उसके। व्हेन देयर आर टू सेल साइजेस इन द सेम रीजन एज शोन इन फिगर 2.8, इक्वेशन 2.2 शोस दैट वन कैन नॉट सिंपली यूज द ओरिजिनल ट्रांसमिटर पावर फॉर ऑल न्यू सेल्स और द न्यू ट्रांसमिट पावर फॉर ऑल द ओरिजिनल सेल्स। ठीक है, अगर दो सेल साइज एकदम इक्वल हो जाए एक ही रीजन में, या अनइक्वल भी हो तो भी ऐसा पॉसिबल नहीं है, सॉरी इस इक्वल नहीं अनइक्वल हो तो ऐसा पॉसिबल नहीं है कि जो ओरिजिनल ट्रांसमिट पावर जो यूज कर रहे थे वो अभी भी उतना ही यूज करें, बिकॉज ऑफ द अनइक्वालिटी इन द साइज। इफ द लार्जर ट्रांसमिट पावर इज यूज फॉर ऑल सेल्स, सम चैनल्स यूज बाई द स्मॉलर सेल्स
would not be sufficiently separated from co-channel cells. On the other hand, if the smaller transmitter power is used for all the cells, there would be parts of the larger cells left unserved. तो ये ध्यान रखना पड़ेगा भाई कि कौन सा आपका स्मॉलर पोर्शन ऑफ दी सेल है उसको आप किस तरीके से सर्विस दे रहे हो. ऐसा नहीं होना चाहिए कि लार्जर सेल जो है वो लेफ्ट आउट हो जाए. तो बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस हैं ये सेल स्प्लिटिंग में. फॉर दिस रीजन चैनल्स इन द ओल्ड सेल मस्ट बी ब्रोकन डाउन इनटू टू चैनल ग्रुप्स, वन दैट करस्पॉन्ड्स टू द स्मॉलर चैनल रीयूज रिक्वायरमेंट्स एंड अदर दैट करस्पॉन्ड्स टू द लार्जर सेल रीयूज रिक्वायरमेंट्स. तो सेल के अंदर सेल स्प्लिटिंग कर रहे हो और सेल स्प्लिटिंग के अंदर भी आप दो तरीके से सेल स्प्लिटिंग कर रहे हो. आप एक बोल रहे हो कि भाई एक ऐसा पोर्शन है आपके चैनल का स्प्लिट करने के बाद जो कि बहुत बार यूज होता है, उसमें फ्रीक्वेंसी रीयूज फैक्टर बहुत ज्यादा है या उस सेल का रीयूज बहुत ज्यादा है, हो सकता है ट्रैफिक बहुत ज्यादा हो उस पर्टिकुलर सेल के लिए. और एक ऐसा है जहां पे रिक्वायरमेंट है जो फ्रीक्वेंसी रीयूज की या सेल के रीयूज की वो बहुत कम. तो हमने इस तरीके से भी इसको क्या कर लिया, डिवाइड कर लिया. तो लार्जर सेल इज यूजुअली लार्जर सेल इज यूजुअली डेडिकेटेड टू हाई स्पीड ट्रैफिक सो दैट हैंड ऑफ्स ऑकर्स लेस फ्रीक्वेंटली. ये बताने की जरूरत नहीं, ठीक है. ऑलरेडी वी स्टडीड अबाउट दिस. द टू चैनल ग्रुप साइजेस डिपेंड ऑन द स्टेज ऑफ स्प्लिटिंग प्रोसेस. एट द बिगिनिंग ऑफ द सेल स्प्लिटिंग प्रोसेस there will be fewer channels in the small power groups. However, as demand grows, more channels will be required and thus the smaller groups will require more channels. This splitting process continues until all the channels in an area are used in the lower power group, at which point cell splitting is complete within the region and the entire system is rescaled to have a smaller radius per cell. Antenna down tilting which deliberately focuses radiated energy from the base station towards the ground is often used to limit the radio coverage of newly formed microwave cells. Okay, tab tak aapko channel ko split karte jana, ye channel splitting ka process tab tak hota rahega jab tak aapke sare channel jo hai, sorry, cell splitting ka process tab tak hota rahega jab tak ki aapke sare channels us cell ke andar accommodate nahi ho jate. और वो भी कौन से फॉर्म में अकोमोडेट नहीं हो जाते, लोअर पावर ग्रुप के फॉर्म में अकोमोडेट नहीं हो जाते. आपका जो ट्रांसमिटिंग पावर है वो हमेशा कम होना चाहिए, ऐसी कोशिश की जाती है ताकि इंटरफेरेंस हम अवॉइड कर सकें, ठीक है. और एंटीना की जो डाउन टिल्टिंग की बात है उसको भी डिलिबरेटली इस तरीके से फोकस किया जाता है ताकि आपकी जो रेडिएटेड एनर्जी है बेस स्टेशन की जो ग्राउंड की तरफ जा रही है वो उसी पर्टिकुलर रेडियो कवरेज एरिया के लिए जो न्यूली फॉर्म्ड रेडियो कवरेज एरिया है, जो स्मॉलर कवरेज एरिया है उसको कवर करे, ठीक है. दिस इज ऑल अबाउट द कॉन्सेप्ट ऑफ सेल स्प्लिटिंग. इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल टॉक अबाउट द अदर टू टेक्निक्स. थैंक यू फॉर लिसनिंग एंड वॉचिंग.